بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میری آواز آپ صحیح ہے؟ تھینک یو فاطمہ شکیل. سب کو میرا سلام. ہم سب ٹھیک ہیں، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گے. صرف میں انتظار کر رہا ہوں کہ تمام لوگ آ جائیں تاکہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز کریں. عین الخان، یس ڈیفینیٹلی دعا کریں گے. اور کسی نے مجھے ہائی کہا ہے تو ہائی، یا نیا لائف ہائی. بتول مہندی، معظم محمونہ جاوید، تنزیلہ، تسنیم حیدر، سونیا، انبرین، سردار وقاص، علیزہ دانش، سب کو السلام علیکم اور سب کو وعلیکم السلام. آج پچھلے ہم نا جو سیشن تھا ہیون آف ہیلنگ میں، اس میں کوئی ڈسٹربنس ہوئی تھی، اور وہ وجہ یہ تھی کہ جب میں ایک کمرے سے دوسرے کمرے شفٹ کرتا ہوں تو ہمارے دو انٹرنیٹ کنیکشنز ہیں. عروج کا سیکشن کافی دور ہے میرے سیکشن سے، تو وہاں ایک انٹرنیٹ ہے، ایک میرے پاس الگ انٹرنیٹ ہے. شفٹ ہونے میں وہ ویک سگنل پکڑنے لگا تھا، تو امید ہے کہ آج مجھے تابش صاحب نے بتا دیا کہ میں اپنا چیک کر لیا کروں کون سا انٹرنیٹ ویک ہے کون سا اسٹرانگ ہے. تو دوستو، آج میں جہاں بیٹھا ہوں یہ میرا ویبینار روم ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہم پوری دنیا سے کنیکٹڈ ہیں اور ہم سارے ویبینار سارے ورک شاپس یہاں سے کرتے ہیں. ہم نے این ایل پی کیا، ہم نے ہپنوسس کیا، کنڈلنی کیا، ہم نے فور ڈائمینشن کیا، اور آج کل ہم سلوا کر رہے ہیں، سیٹرڈے سنڈے سلوا ہے ہمارا. تو یہ وہ کمرہ ہے جہاں پہ بڑے دو ہائی پاورڈ قسم کے انٹرنیٹ کنیکشنز ہیں، تو یہاں بیٹھ کے کوئی پرابلم نہیں ہوتا. صرف اتنا ہے کہ ذرا مجھے پردے وردے بند کرنے پڑتے ہیں کیونکہ پیچھے ویو بہت خوبصورت ہے کراچی کا، ساحل سمندر کے قریب کا ویو ہے، بڑی بڑی عمارتوں کا ویو ہے، تو بند کرنا پڑتا ورنہ اندھیرا پیچھے، تو یہ روشنی جو لائٹس ہیں وہ اس کی چمک شیشے پہ آتی ہے تو وہ ڈسٹربنس ہوتی ہے. ایک تو تھینک یو ویری مچ آل آف یو. یس، انٹرنیٹ از ایکسلنٹ کوالٹی، یہاں پہ تو ڈیفینیٹلی ایشو نہیں ہوگا کیونکہ ہم ویبینار کرتے ہیں، تو سارا یہ سسٹم ہم نے ویبینار کے لیے بنایا تھا کہ ویبینار میں کسی کو پرابلم نہ ہو. اچھا دوستو، آج جمعرات ہے، جمعرات کو پتا ہے میں اکیلا ہوتا ہوں. آج وہ سوالات جو لوگ ہمیں ای میل کے ذریعے بھیجتے ہیں ان کے میں جوابات دیتا ہوں. ذہن میں رکھیے گا کہ جب آپ کوئی سوال بھیجتے ہیں تو ہم اس کو ایک لائن میں رکھتے ہیں، ایک آرڈر میں رکھتے ہیں، فرسٹ کم فرسٹ بیسس پہ. جس کا جواب پہلے آتا ہے، سوال پہلے آتا ہے اس کا جواب دیتے، اس طرح ہم یہ روٹیٹ کرتے ہیں. تو یہ وہ سوال ہے جو میرے خیال میں کافی دن پہلے آئے تھے اور آج میں کوشش کروں گا ان کا جواب دینے. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا، حالات بڑے عجیب و غریب ہیں، بڑے چیلنجنگ ہیں. اپنا اور دوسروں کا ضرور خیال رکھیے گا اور سیف رہیے گا، خود بھی اور دوسروں کو بھی سیف رکھیے گا. پہلا سوال، السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. ون کوشچن ریگارڈنگ گریڈینس، لالچ کے اوپر سوال ہے. ایک انسان زندگی میں پیسوں کی وجہ سے دکھ دیا اور پیسوں کی وجہ سے اس نے کرائسس دیکھے ایسے کہ وقت نے اس کو ایک لالچی بنا دیا. نو میٹر اس کا دل بہت اچھا اور صاف ہو، انٹینشن بھی اس کے اچھے ہو، مگر جیب میں پیسہ نہ ہو، اس کی وجہ سے وہ لالچی بنا. اینڈ دیٹ خالی ایمٹی پاکٹ میک ہم، مطلب اس نے اس کو ایک پروسٹیٹیوٹ بھی بنا دیا. In everything, کچھ بھی برے کام کر سکتا ہے جسٹ پیسے کمانے کے لیے. جسٹ بیکاز ہی ہیز نو مور ریسورسز، اس کے پاس کوئی وسائل نہیں ہے. اینڈ ہی ڈیڈنٹ وانٹ اینی ریسورسز، آل ہی وانٹ از منی ٹو شو اے پاور آف منی، اینڈ منی از ایوری تھنگ. آپ سمجھ گئے ہوں گے کیا کہنا چاہ رہی ہے، کہنا چاہ رہے ہیں. آئی وانٹ ٹو نو، کیا پیسہ ہی سب کچھ ہے؟ پیسہ ہے تو عزت ہے، اپریسیشن ہے، محبت ہے، ورنہ کچھ بھی نہیں. ڈیفینیٹلی جس نے بھی یہ سوال لکھا بڑے دکھی دل سے لکھا ہے، اور بعض دفعہ حقائق جو ہوتے ہیں زندگی میں وہ بڑے تکلیف دہ ہوتے ہیں، بڑے بٹر ہوتے ہیں، بڑے کڑوا ہوتا ہے. کہتے ہیں نا سچ اکثر کڑوا ہوتا ہے، تو بعض دفعہ حقائق بڑے کڑوے ہوتے ہیں. تو جس نے بھی لکھا ہے، خاتون ہے یا کوئی صاحب ہے، مجھے نہیں پتا، نام انہوں نے نہیں دیا، جواب دے دیتا ہوں. دیکھیں، اگر انسان عہد اثر سے، حاضر سے، یہ جو زمانہ ہے اس کو سمجھے،
तो यस, इस जमाने में जो 20वीं 21वीं 19वीं 20वीं 21वीं सदी की हम बात करें, पिछले 3 सदियों की, तो इस वक्त दौलत ही सब कुछ है बजाहिर। दौलत है तो इज्जत है माशरे में, दौलत है तो आपको अच्छी दवाई, अच्छा अस्पताल, अच्छा डॉक्टर मुयसर होगा, दौलत है तो बच्चों को अच्छी तालीम मिलेगी, दौलत हो तो घर के अंदर आराम होगा, सर्दियों के अंदर आपके पास गर्म कपड़े होंगे, गर्म रजाई होगी, बिस्तर होगा, दौलत है तो माशरा आपकी इज्जत करेगा, आप किसी गाड़ी से उतरते हैं या रिक्शा से उतरते हैं या मोटरसाइकिल से उतरते हैं, बस से उतरते हैं, लोग जज करते हैं। ये एक ऐसी हकीकत है जिसका हम इनकार नहीं कर सकते, और ये दुनिया के अंदर इस वक्त दौलत ही राज कर रही, पूरी दुनिया दौलत के गिर्द घूमती। 2% लोग हैं दुनिया के जो पूरी 98% लोगों को या दुनिया के मईशत को चला रहे। तो पहली तो चीज है कि किसी चीज को समझने के लिए उसके पहले उसकी हकीकत को समझे। तो हकीकत यह है कि हाँ, दौलत में आज के दौर में बड़ी ताकत है, और हर कोई कोशिश ये करता है कि वो इस दौलत को हासिल कर सके, जायज या नाजायज तरीके। सवाल ये पैदा होता है कि दौलत को हासिल करना क्या लालच है? ये सोच गलत है। लालच का दौलत को हासिल करने से कोई ताल्लुक नहीं। दौलत इंसान की जरूरतें पूरी करती है, और दौलत सही जराए से हासिल करना रिस्क हलाल है, और रिस्क हलाल इबादत है, तो इसमें लालच नहीं आती। शायद इनके सवाल करने वाले का जो हमारा सवाल ही है, उसकी सोच यह है कि चूंकि पैसे नहीं थे और जेबें खाली थी, तो ना इज्जत थी, ना शोहरत थी, ना मोहब्बत थी, ना कोई इंसान अप्रिशिएट करता था, इसलिए इंसान लालची हो गया। लालच का दौलत से ताल्लुक नहीं। लालच एक मनफी जज्बा है जो किसी चीज के लिए भी हो सकता है, मगर यही जज्बा मुस्बत भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, जन्नत की लालच मनफी तो नहीं है ना। कौन नहीं चाहेगा कि मैं मरने के बाद मेरा हिसाब किताब आसान हो जाए और अल्लाह मुझे बख्श दे, ये लालच तो बुरी नहीं है। लफ्ज लालच जो है उसे बुरा समझा जाता है, और हकीकत में ये लफ्ज जरा अजीब सा है। इंसान अगर ग्रीडी होता है तो इसका मतलब यह है कि उसका कॉन्शियस कंट्रोल नहीं है किसी चीज, इसलिए लालच को बुरा लफ्ज कहा जाता है। लालच का मतलब यह है कि शऊरी इख्तियार जो इंसान को होता है वो खत्म हो जाता है। यानी लालच जो है उसका ताल्लुक इंसान की नफ्स है, यानी नफ्स इतनी ताकतवर होती है कि इंसान को अच्छे बुरे सही गलत का जो फर्क है वो खत्म हो जाता है। इस हवाले से लालच बुरी है। मगर पैसा कमाना, पैसा हासिल करना जायज जराए से कोई बुरी काम बुरी बात नहीं, इंसान को करना चाहिए। आज आप जहां हैं, आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आपके एफर्ट से आपकी जिंदगी बेहतर हो, क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो, और उसके लिए डेफिनेटली जो आपका रोजगार है उसमें इजाफा हो, बरकत हो। हम में से हर आदमी अल्लाह ताला से दुआ मांगता है कि रोजगार में बरकत दे, पैसों में बरकत दे, तो ये तो बहुत अच्छी चीज है और ये मांगनी भी चाहिए। मगर लालच से मुराद ये कि इंसान की नफ्स उसको कंट्रोल करती है, इस चीज को, इस अमल को हम लालच कहते हैं। मगर लालच अगर इन चीजों के लिए है जिसको इंसान की बेहतरी के लिए, तो फिर वो लालच नहीं होती। इंसान तमन्ना कर सकता है, ख्वाहिश कर सकता है, डिजायर कर सकता है चीजों की, तो वह लालच नहीं। एक और पहराए में, एक और पर्सपेक्टिव में लालच को इस तरह समझे कि जितना मिल रहा है उससे ज्यादा की आरजू हो, और गलत जराए से आरजू, इंसान मुस्तहिक ना हो। मैं मुस्तहिक नहीं हूं मगर मैं चाहता ज्यादा हूं, ये लालच, इसको लालच कहते हैं। तो जो आपका मकाम है, जो आपका इल्म है, जो आपकी तालीम है, जिस जगह आप मौजूद है, जो टाइम दे रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, उस लिहाज से आप मुस्तहिक है खास अमाउंट के। उससे ज्यादा अगर आप चाहते हैं तो फिर आप मेहनत करें, अपना वक्त चेंज करें, स्ट्रेटजी चेंज करें, जैसे NLP में हम सिखाते हैं वो चेंज करें, आप दौलत ज्यादा आपके पास आएगी। मगर करने की बजाय अगर आप सिर्फ चाहते हैं कि मिले, तो उसे लालच कहते हैं। अच्छा दोस्तों, दूसरा सवाल, एक तो माशाल्लाह हमारे इतने दोस्त आ गए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, अल्लाह ब्लेस यू लॉट, बहुत शुक्रिया आपका सर। प्लीज थ्रो सम लाइट ऑन द फैक्ट ऑफ ज़ोडियक साइंस एंड देयर इफेक्ट ऑन अस सर।
ये दुनिया जोर्जियक साइन के पीछे भी पागल है। कई ऐसे लोग हैं जो सुबह उठ के सबसे पहले अखबार देखते हैं कि आज मेरे प्लानिट क्या, जहाजे वाले को मसला, आज मेरा प्लानिट क्या कह रहा है ना। और लिहाज से ना, यहाँ से जो अखबार में या किताबों में जो आता है वो जनरलाइज्ड होता है, जनरलाइजेशन अमूमी होता है, उसमें स्पेसिफिक नहीं होता। जोडियक साइन की क्या लॉजिक है, क्या ये सही है? पहली तो चीज ये है कि अल्लाह ताला ने प्लैनेट्स को, सितारों को, तारों को, चांद को, सूरज को और जो कुछ इस कहकशां में है जिसको हम अभी समझे भी नहीं है, उसको किसी मकसद के लिए पैदा किया। अगर हम अपने सोलर सिस्टम की बात करें तो जब हमारे सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स की मूवमेंट होती है तो उन मूवमेंट्स की वजह से कुछ ग्रेविटेशनल फोर्सेस पैदा होती है और एक प्लैनेट दूसरे प्लैनेट से करीब होता है या दूर होता है और अट्रैक्शन पैदा होता है। आप ये जानते हैं कि हाई टाइड और लो टाइड जो पानी में समंदर में होती है उसका ताल्लुक चांद से होता है, चांद की मूवमेंट से होता है। जमीन सूरज के कितने करीब है, कितने दूर है, उससे भी जमीन की कशिश में फर्क पड़ता है, ग्रेविटी में फर्क पड़ता है, हमले सकल जिसको कहते हैं। तो कुछ ट्रूथ तो है लेकिन इतना नहीं है जितना बताया गया। ये बिकने वाली चीज बहुत ज्यादा है और लोग इसे खरीदते हैं, इस कॉन्सेप्ट को। कुछ फर्क जरूर है मगर इतना नहीं जितना बताया जाए। जो फर्क है वो फिर उन आलिमों के पास है जिनके पास अल्लाह ने इल्म दिया है, किताब का भी और फलकियात का। सिर्फ खाली फलकियात का इल्म काफी नहीं है, किताब का इल्म भी जरूरी है। देखिए नॉलेज दो किस्म की होती है, याद रखें। एक होती है रिवील्ड नॉलेज और एक होती है एक्वायर्ड नॉलेज। साइंस एक्वायर्ड नॉलेज है, रिलीजन रिवील्ड नॉलेज है। अगर कोई भी सच्चाई दोनों में हो या एक में हो तो उसे एक्सेप्ट कर सकते, मगर अगर दोनों में ना हो तो एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तजर्बा, मुशायदा, एक्सपेरिमेंट, इससे बहुत सारी चीजें फाइंड आउट होती है और बहुत सारी नई थियोरी बनती है, नए फॉर्मूलाज बनते हैं, नए कॉन्सेप्ट जन्म लेते हैं, वो एक्वायर्ड नॉलेज से। तो हमें जरूर जोडियक साइंस को समझना चाहिए मगर सबसे बड़ा बिलीफ आपका कुदरत के ऊपर होना चाहिए, कुदरत के, अल्लाह के ऊपर, उसके निजाम पर। असरात इनके डेफिनेटली होते हैं। मैं जैसे फॉर एग्जांपल, मेरा साइन वाटर है और कई दफा इसको मैंने एक्सपीरियंस किया। एक दफा कई साल पहले हमारे, हम कुछ दोस्त थे, फ्रेंड्स थे, काफी साल पहले की बात है, और हम एक कश्ती में सफर कर रहे थे हम सारे के साथ, और उस वक्त पूरा चांद था, पूनम की रात थी। मेरा वाटर साइन है और एक साहब और थे मेरे साथ, बड़े मशहूर आदमी है, वो पाकिस्तान में किसी जमाने में मिनिस्टर, फेडरल मिनिस्टर भी रह चुके, उनका भी वाटर साइन था, कैंसर थे दोनों। तो जब फुल मून होता है, पूनम का चांद होता है, और अगर कैंसेरियंस जो है वो पानी के करीब होते हैं या पानी के ऊपर कश्ती में होते हैं तो उनपे खास कैफियत तारी होती, उदासी तारी हो जाती, चुप हो जाते, दोस्तों आसान हो जाए फिर बात करते।
ये जो अफसुर्दगी की बात कर रहा हूँ, ये डिप्रेशन नहीं है, इसको समझाने के लिए कहता हूं मैं। बेसिकली जो कैफियत होती है वो जस्क भी होती है, एब्जॉर्प्शन की कैफियत दारी होती है। मुझे पसंद नहीं उस वक्त कोई मुझसे बात करे, मैं अपने ख्यालात में, अपनी दुनिया में, अपनी जात में गुम हो जाता हूँ। और मैंने अक्सर देखा है कि जब कभी पूनम की रात हो और मैं पानी के करीब हूँ, ये कैफियत मुझ पर दारी होती है। तो डेफिनेटली असरात तो हैं, मगर याद रखें, आपका बिलीफ, आपका अकीदा, आपका ईमान अल्लाह के ऊपर होना चाहिए। बाकी चीजें ठीक है, साइंस है, साइंस में बहुत सारे इशारे मिलते हैं। आज आप ये ऐप उठा के देखें, आपको बताएगा कराची में टेम्परेचर कल कितना होगा, लाहौर में, इस्लामाबाद में, कनाडा में, ये सब आपको बताएगा। पर ये साइंस है, ये इसलिए है कि फजा में चीजें अपनी जगह पे हो चुकी हैं, तो उस हवाले से प्रिडिक्शन ये है कि कल बारिश होगी। यानी वो जो चीज जो हो चुकी है उसके असरात आपको पता चल सकते। नेक्स्ट सवाल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपकी 95% वीडियोस देखती हूँ और हर लाइव मेडिटेशन में रहने की कोशिश करती हूँ। अल्लाह पाक आपको और उरूज बहन को हमेशा सेहत तंदुरुस्ती के साथ खुशियां दे, हर मुश्किल आसान कर दे और परेशानियां दूर रहे, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया दुआओं का। मेरा क्वेश्चन वही है जो आप किसी को मेल करने के लिए कहते हैं। पहला क्वेश्चन, गायब, हाजिर और अननोन में क्या फर्क है? गायब नहीं, सॉरी, गैब है ये। गैब, हाजिर और अननोन में क्या फर्क है? गैब को जानने की कोशिश मत करो, अल्लाह पाक ने क्यों कहा, और वो तो छुपा ही होगा, लोगों के सामने तो किसी कीमत नहीं आए। वेरी इंटरेस्टिंग सवाल, कोशिश करूंगा समझाने की दोस्तों, कॉन्सेप्ट मुश्किल है। एक चीज होती है अननोन, यानी आपको पता नहीं वो क्या है, दीवार के आर पार क्या है, इट्स अननोन, ठीक है ना? पड़ोस के घर में क्या हो रहा है आपको नहीं पता, अननोन। अच्छा, अननोन का ताल्लुक नोइंग से है, तो अननोन, अनसीन, अनहर्ड, अनफेल्ट, ये सारे एक कैटेगरी में आते हैं। मैंने कोई चीज देखी नहीं है, क्या इसका ये मतलब है उसका वजूद नहीं है? वजूद हो सकता है मगर मुझे नहीं पता। अच्छा, कोई चीज ऐसी होती है जो है मगर मुझे पता नहीं उसका, तो वो अननोन है मेरे लिए, हो सकता है किसी के लिए नोन हो। मैं जब छोटा था, मुझे याद है, ये मैं कई दफा एनएलपी के अंदर एग्जाम्पल दे चुका हूं, कि मुझे गाड़ियों का बड़ा शौक था बचपन से, गाड़ियों का, हवाई जहाज का। तो मैं अपने ड्राइवर के साथ जब बैठता तो मैं कभी कभी सोचता कि टांगे उसकी दो हैं और पैडल तीन है। उस दौर में जो है ना, वो ऑटोमेटिक गाड़ियां नहीं होती थी, तो मैं अक्सर सोचता कि कैसे चला सकता है, दो टांगे, तीन पैडल, एक एक्सीलेटर, एक ब्रेक, एक क्लच। ये अननोन था मेरे लिए। फिर मैं जब बड़ा हुआ और मैंने गाड़ी चलाना सीखी, तो मुझे पता चल गया कि एक वक्त में दो पेडल दबाए जाते, तो मैं अननोन से नोन पर आ गया। इसी तरह एक दुनिया थी जरासीम की, जो अनसीन थी मगर वो एग्जिस्ट करती थी, उनका वजूद था। अब मैं माइक्रोस्कोप में, मुझे किसी ने दिखाई चीजें, तो अब वो अनसीन सीन हो गई। मैंने कभी फर छुआ नहीं था, फर का कोट जो बनता है लोग पहनते हैं, मैंने छुआ नहीं था कभी, तो अनफेल्ट था वो। फिर मैं कई साल पहले लंदन गया, तो वहां मैंने रियल फर का जो कोट होता है उसको मैंने छुआ, तो वो अनफेल्ट फेल्ट हो गया। तो याद रखें, इसमें फर्क क्या चीज है, अनसीन, अननोन, अनफेल्ट, अनएक्सपीरियंस, ये वो चीजें जो आपने नहीं देखी, आपने महसूस नहीं की, आपने नहीं सुनी, आपने नहीं जानी, आपने उसको एक्सपीरियंस नहीं किया, मगर उनका वजूद है। मगर जो चीज अभी खल्क नहीं हुई, जो चीज अभी तखलीक नहीं की गई, वो गैब है। अच्छा, तखलीक से मुराद दुनियावी तखलीक की बात नहीं कर रहा मैं, यानी अभी एक मशीन बनी नहीं है, आज से 70-80 साल पहले बहुत सारी चीजें नहीं बनी थी, आज मौजूद है हमारे पास,
मैं उस तख्लीक की बात नहीं करना। परवरदिगार आलम जब कोई चीज तख्लीक करता है तो इस कायनात में उस तख्लीक के कुछ असरात होते हैं, कुछ निशानियां होती हैं। तो जो लोग तफक्कुर करते हैं, मुशाहिदा करते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, उस रब की जानिब बढ़ते हैं, उनको वो इशारे, निशानियात और असरात का पता चलता है। आम आदमी जो अपनी जिंदगी में मशगूल है, सुबह जॉब पे जाना, बिजनेस करना, स्कूल जाना, कॉलेज जाना, यूनिवर्सिटी जाना, दोपहर आना, खाना खाना, अपनी जिंदगी के मामला से वो निकल ही नहीं पाता कि वो कभी मुशाहिदा यूज करे। तो जो चीज अल्लाह तख्लीक कर लेता है वो गैब नहीं होती, वो अनसीन, अननोन, अनफेल्ट, अनएक्सपीरियंस हो सकती, हिडन हो सकती, छुपी हुई हो सकती। लेकिन एक दुनिया है जरासीम की जो आपकी आंखों से हिडन है, छुपी हुई है, मगर उसका वजूद है। ये आसमान पे इतने बड़े बड़े प्लैनेट्स हैं, आपकी गैलेक्सीज हैं, गैलेक्सी के अंदर आपकी क्या क्या चीजें, आप दूर हैं मगर हिडन है, क्योंकि आपकी आंखें उसको देख नहीं सकती। अगर बहुत बड़ा टेलीस्कोप होगा जैसे हबल है तो वो उससे आप बहुत सारी चीजें देख सकते हैं। तो ये बात जहन में रखिएगा कि गैब एक अलग ही चीज है। अल्लाह क्यों कहता है कि इसके पीछे ना जाओ या इसको जानने की कोशिश ना करो? क्योंकि इंसान भटक सकता है। एक चीज तो याद रहना कि इंसान जब कभी सच्चाई की तलाश में निकलता है, हक की तलाश में निकलता है, तो शर की कुवतें, बातिन की कुवतें, अपोजिट फोर्सेस उसके साथ साथ होती हैं, तो वो गैब को समझ ही नहीं सकेगा। तो अगर किसी चीज के उसके साथ सामना आता है और वो उसे गैब समझेगा तो वो गलत होगा, बिकॉज गैब रब के अलावा कोई नहीं जानता। तो जो चीज खल्क नहीं की अल्लाह ने वो गैब है, जो कर चुका है वो हिडन हो सकती है, अनसीन अननोन हो सकती है, मगर मौजूद है। इनका तीसरा सवाल, इन्होंने सवाल काफी भेजे हैं, मुझे देखना है टाइम कितना हो गया हमारा। ओके, आपने किसी वीडियो में कहा है कि रेकी वर्कशॉप कंप्लीट करने पर दो मौकिल दिए जाएंगे जिससे आप काम कर सकते, क्या मौकिल जिन होते हैं? अगर जिन होते हैं तो वो मखलूक से काम लेना मना है, वो किसी भी फॉर्म में हो, एनर्जी या किसी और, किसी अनजान आदमी के नाम और उम्र बताई जाए तो उसके डिटेल्स बता देना, गैप को जाने जाने के बराबर है। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने कभी नहीं कहा कि जब आप रेकी सीखेंगे आपको मौकल मिलेंगे, ये मैंने कभी नहीं कहा। सिल्वा में और फोर डायमेंशन में डेफिनेटली जब आप करते हैं, फोर डायमेंशन में कॉन्सेप्ट है थ्री वाइज मैन का और सिल्वा में कॉन्सेप्ट है काउंसलर्स का, ये दो एनर्जीज हैं, फरिश्ते समझ लें। जब आप ये करते हैं तो ये इनके साथ आपका कनेक्शन होता है। मिलता नहीं है, मैं कोई नहीं देने वाला, ना मेरी दुकान में रखे हुए, ना मेरे बैग में रखे हुए कि मैं उठा के मौकल आपको दे दूं। वो जो एनर्जीज हैं या फरिश्ते हैं उनके साथ आपका राबता या ताल्लुक बन जाता है, इसका ये मतलब है। समझना बाज दफा कॉन्सेप्ट को बड़ा मुश्किल है। तो ये फैक्ट है कि आपके पास वो हस्तियां, वो कुवतें, वो ताकत, वो एंटिटीज के साथ आप कनेक्ट होते हैं और वो आपके लिए हेल्प करती है, आपको असिस्ट करती है, आपको डायरेक्ट करती है बाज दफा, और उसके पीछे बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। तो इनका सवाल ये कि जैसे हम सिल्वा में करते हैं और फोर डायमेंशन में भी करते हैं, लेवल टू में करते हैं, कि आपको एक शख्स का नाम दिया गया है जिसको आपने नहीं देखा, आप उसे जानते नहीं, वो कौन है, पता नहीं कहाँ रह रहा है, हजारों मील दूर, हम आपको नाम देते हैं, उम्र बताते हैं और ये बताते हैं शख्स लंदन में रहता है या न्यूयॉर्क में रहता है या जद्दा में रहता है या कतर में रहता है, और आप बता देते हैं कि वो शख्स को बीमारी क्या है, या आप बता देते हैं कि वो शख्स इस वक्त क्या कर रहा है, उसने कपड़े क्या पहने, तो ये गैब है, गैब नहीं है। मैंने अभी एक्सप्लेन किया था कि जो चीज तख्लीक हो चुकी है वो गैब नहीं है। ये समझना बड़ा मुश्किल है कि तख्लीक हो चुकी है और तख्लीक नहीं हुई, इनमें फर्क समझना बहुत जरूरी है। तो ये कोई भी कर सकता है, 5 दिन 4 दिन 3 दिन की ट्रेनिंग के बाद किसी के अंदर भी ये सलाहियत डेवलप हो सकती है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सलाहियत इंसान के अंदर डाली है, अननोन है ये सलाहियत, अननोन है, आप जानते नहीं इसके बारे में, किसी ने आपको तरीका नहीं सिखाया कि इस जिन को जिन
बाहर कैसे निकाला जाए, इसको बेदार कैसे किया जाए। तो ये वर्कशॉप के जरिए जिन बेदार होता है और आपके अंदर वो सलाहियत पैदा होती है और आप वो बहुत सारी बातें मालूम कर लेते हैं जो आमतौर पर मुमकिन नहीं। मगर ये गैब नहीं है दोस्तों। क्या एक्सरे गैब नहीं है? नहीं है। क्या अल्ट्रासाउंड, आज से 100 साल पहले जब अल्ट्रासाउंड मशीन डेवलप नहीं हुई थी, माँ को ये नहीं पता था कि उसके पेट में जो बच्चा है वो लड़का है कि लड़की है, जिंस का नहीं पता था, बच्चा सेहतमंद है या नहीं है। आज अल्ट्रासाउंड से जिंस का भी पता चलता है और ये भी पता चलता है कि माँ के पेट में पलने वाला बच्चा सेहतमंद है नहीं है, कोई प्रॉब्लम है कि नहीं। तो क्या ये गैब हो गया? नहीं, ये होना था, ये तखलीक हो चुका था, मेरे रब ने फरमा दिया था, वक्त आने पर वो चीज तखलीक हुई, मशीन तखलीक। मशीयत इलाही गैब है। बास चीजें अल्लाह ताला की आपको पता है, वो बता रहे हैं, मगर मुकम्मल नहीं पता। ठीक है, तो ये गैब है। सिल्वा से मालूम कर लेना, फोर डायमेंशन मालूम कर लेना, रेकी से किसी की हीलिंग कर देना, कोई बच्चा हील हो जाता है, किसी की आदत चेंज हो जाती है, रेकी से कोई बीमारी ठीक हो जाती है, कोई गैब नहीं है, प्योरली साइंस। अच्छा, चौथा सवाल, आपकी मेडिटेशन के वक्त फरिश्ते मौजूद होते हैं या जिन? अल्लाह हू अकबर, ये तो आप फैसला कर ले कि फरिश्ते होते हैं या जिन होते हैं। इतना जरूर है कि एनर्जी मौजूद होती है। जब आप मेडिटेशन करेंगे आपके साथ एनर्जी होगी, याद रखिए। आप जब इबादत करेंगे, मेडिटेशन इबादत है, चाहे आप किसी मजहब के हो, आप पूजा कर रहे हो मंदिर में, आप मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हो, आप खाना का वक्त तवाफ कर रहे हो, आप ईसाई हो, चर्च में आप अल्लाह से दुआ कर रहे हो, आपके साथ एनर्जी मौजूद होती है, उसी वक्त आती है, आपसे कनेक्ट होती है। आखिरी सवाल इनका ये है, आप जो अलग अलग टाइप ऑफ मेडिटेशन करवाते हैं उसके पीछे क्या लॉजिक है? बीबी, ये तो मैं नहीं बता सकता। आप जब मेडिटेशन में आगे आएंगे, टीचर बने, ट्रेनर बने, फिर आपको पता चलेगा कि अलग अलग मेडिटेशन क्यों करवाते हैं। और मुझे एकदम से कहानी याद आ गई, वो लालच के ऊपर और पैसों की अहमियत के ऊपर। एक बड़ा मशहूर फिक्शनल कैरेक्टर, आपने इसकी कहानियां सुनी होंगी या लतीफे सुने होंगे, मुल्ला नसीरुद्दीन, कुछ लोग मुल्ला नसरुद्दीन कहते हैं, कैरेक्टर बनाया। मगर उस कैरेक्टर के जरिए बहुत सारी सबक आमोज बातें इंसानों तक पहुंची। एक दिन मुल्ला नसरुद्दीन जो है वो, उनको किसी अमीर दोस्त ने दावत भेजी कि मेरे घर पे रात को एक फंक्शन है, आप जरूर आइए। अब मुल्ला नसरुद्दीन जो थे वो सूफी थे और वो आम सा लिबास पहनते थे। वो पहुंच गए उसके घर पे, तो वो बाहर दरबान खड़ा, दरबान ने देखा एक आदमी है अजीब से मैले कुचले लिबास में, कहीं कहीं पेवन भी है। उसने कहा, क्यों है भाई, कौन आया? वो कहता, जी मुझे दावत है। उसने कहा, तेरा दिमाग खराब है? इतना अमीर मेरा सेठ है, मेरा मालिक है, वो तुझ जैसे फकीर और गरीब को दावत देगा? उसने नहीं आने दिया। मुल्ला नसरुद्दीन चले गए, देख रहे थे बड़े अमीर लोग आ रहे थे महंगी महंगी पोशाकें पहनकर और दरबान उनको जाने दे रहा था, इसके लिबास की वजह से उसे रोक दिया गया। तो वो गए अपने एक दोस्त के पास, उससे उसने कहा कि मुझे अच्छी सी महंगी पोशाक दो, कल मैं वापस लौटा दूंगा। उसके दोस्त ने अच्छा सा कुर्ता वुर्ता जो भी था वो दिया उसको। मुल्ला नसरुद्दीन गए, अब जो पोशाक महंगी देखी तो दरबार फौरन से हट गया, दरवाजा खोल दिया, मुल्ला नसरुद्दीन अंदर गए। खाना जब सर्व हुआ तो डोंगों में खाने रखे हुए थे, मुल्ला नसरुद्दीन गए, डोंगा उठाया सालन का और अपने लिबास पे डाल दिया, फिर जाके बिरयानी का डोंगा उठाया, बिरयानी डाल दी। एकदम से उसका जो दोस्त था वो आ गया और लोग भी आ गए, रोक लिया, मुल्ला साहब क्या कर रहे हो, मुल्ला नसरुद्दीन क्या कर रहे हो? कहा, मैं खाना खिला रहा हूँ। कहता, आप अपने बदन पे लिबास पे खाना दे रहे हैं? कहता, इसी को तो भूखे, इसी को तो आने दिया, जब मैं आम से पोशाक में आया मुझे किसी ने आने नहीं दिया और अब मैं एक पोशाक पहन के आया हूं तो मुझे सबने आने दिया, तो फिर मुझे थोड़ी बुलाया गया था, इस पोशाक को बुलाया गया था, इसलिए खाना मैं इस पोशाक को, इस कपड़े को दे रहा। आई होप ये पॉइंट भी आप लोगों के समझ में आ गया होगा दोस्तों। अच्छा जी, आखिरी क्वेश्चन आज के दिन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, प्लीज गाइड When to walk away from a relationship? मैं पहले इंग्लिश में पढ़ के फिर उर्दू में बताऊं। Sometimes you don't know if you are the toxic person in the relationship,
in the marriage, or should we leave everything to Allah and do sabr? And what impact does it put on child's mental health if parents separate? Child is 4 years old, and is it better to live together when you are trying but it is not working for 7 years? Is it better for the child if parents stay together when one is feeling disrespected, or should they separate? Is there any level to measure when to walk away? बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है, और इस वक्त कई कपल्स ऐसे हैं जिनके जहन में ये सवाल होगा आज रिलेशनशिप्स के अंदर, चाहे मैरिज में हो या लव रिलेशनशिप में हो। ये बहुत मसला हो गया है कि एक पार्टनर अगर टॉक्सिक है, टॉक्सिक से मुराद एक पार्टनर जो कि डिफिकल्ट है दूसरे के लिए, बड़ा मुश्किल हो जाता। तो इनका सवाल यह है कि 7 साल शादी को हो गए, 4 साल का बच्चा है, और थक गई हूं मैं इस रिश्ते को निभाते निभाते, शादी को। कोई ऐसा पैमाना है कि जिससे मैं मेजर कर सकूं, नाप कर सकूं, तोल कर सकूं कि क्या इस रिश्ते को से निकल जाऊं, मैं सेपरेट हो जाऊं और अपने बच्चे को लेकर निकल जाऊं, या फिर मैं बर्दाश्त करती रहूं, उस वक्त तक करूं जब बिल्कुल बर्दाश्त से चीजें बाहर हो जाए, जब सबर का पैमाना लबरेज हो जाए। और क्या अगर माँ बाप अलग हो जाए तो बच्चों पे असर होता है या नहीं होता? देखिए जी, एक चीज तो ये बता दूं कि सिंगल पेरेंट इज नेवर अ फैमिली। माँ पूरी कोशिश कर ले, बाप पूरी कोशिश कर ले, बच्चे को टाइम दे दे, बाप अकेला है बच्चे के साथ वो टाइम दे दे, सब कुछ है, माँ की कमी रहेगी। और माँ जितनी भी कोशिश करे, मोहब्बत दे, प्यार दे, हर चीज दे दे, बाप की कमी रहेगी। ये दोनों लाजिम मलजूम है बच्चे के लिए, ये तो एक फैक्ट। अब सवाल ये पैदा होता है कि बाज दफा मियां बीवी के मसाइल इतने बढ़ जाते हैं, इनकी रिलेशनशिप के अंदर इतना जहर आ जाता है, इतनी तलखी आ जाती है कि वो फिर बच्चे में पेनिट्रेट करते हैं। ऐसी सूरत में बच्चे को ज्यादा नुकसान होगा अगर ये रिश्ता कायम रहा, बनिस्बत इसके कि रिश्ता टूट जाए और बच्चा माँ या बाप में से किसी एक के पास हो। याद रहे, मैं एडवोकेट नहीं कर रहा कि सेपरेट हो, मगर एज अ थेरेपिस्ट, एक मालिज के हिसाब से, एक माइंड साइंसिस के शागिर्द के हिसाब से, स्टूडेंट के हिसाब से, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि फैसला आपने करना होगा कि क्या ये वक्त आ चुका है व्हेन यू वांट टू वॉक आउट ऑफ दिस रिलेशनशिप, इसको आपने छोड़ना है, या फिर आपने सब्र कर कर इसको आगे बढ़ाना है इस रिश्ते को। हर इंसान जिंदगी में अपने फैसले का जो रद्द अमल है उसको वो फेस करता है। मैं आपके लिए फैसला नहीं कर सकता, ना ही कोई और आपके लिए करेगा। इतना जरूर है कि जो फैमिली के बड़े हैं, आपकी फैमिली के बड़े, आपके वालिदैन हो या आपके और अम्मी या वालिद के रिश्ते में से दूसरे बड़े बुजुर्ग हों, उनसे जरूर मशवरा कर लें, उनकी बात जरूर सुने, मगर इवेंचुअली फैसला आपने करना। कोई शख्स आपके लिए फैसला नहीं करेगा, मशवरा देगा। अगर कोई फैसला कर रहा है आपके लिए तो गलत है। और एक चीज हम सिखाते हैं NLP, इंसान जिस लम्हे अपनी जिंदगी में कोई फैसला करता है, उस लम्हे, उस वक्त वो सबसे बेस्ट फैसला होता है। उस लम्हे, उस वक्त सबसे बेस्ट होता है। 5 साल बाद आप कहोगे मैंने गलत किया, वो 5 साल के बाद कहोगे, 2 साल के बाद कहोगे, मगर जिस लम्हे इंसान फैसला करता है वो फैसला सही होता है। अगर आप ये फैसला करते हैं कि जी मुझे ये शादी निभानी है, अब मैं इसके लिए सब्र करूंगा या करूंगी, तो डेफिनेटली इस लम्हे ये फैसला बहुत अच्छा फैसला है। हो सकता है 2 साल के बाद आपको पछतावा हो कि मैंने गलत फैसला किया, मगर इस वक्त ये फैसला सही होगा। या अगर आप ये फैसला करते हैं कि भाई ठीक है, कोई पैमाना तो है नहीं, क्योंकि देखें कोई पैमाना या कोई नाप तोल का निजाम नहीं है रिश्तों को जांचने का या परखने का, देयर इज नथिंग एट दैट। ये इंडिविजुअली सब्जेक्टिव होता है। कुछ लोग बहुत ज्यादा बर्दाश्त करते हैं, कुछ बहुत कम बर्दाश्त करते हैं। एक मैं आपको पॉइंट दे सकता हूं, आपकी जो वैल्यूज हैं, जो आपकी मोरालिटीज हैं, जो आपके एथिक्स हैं, जो जिंदगी में आपको उसूल दिए हैं, उस लिहाज से क्या वो शख्स उन मयार पे पूरा उतरता है, मोरालिटी पे, एथिक्स पे? अगर उतरता है तो फिर आपके लिए चाहिए कि आप इस चीज को कंटिन्यू करें। अगर नहीं उतरता तो फिर फैसला आपने करना हो।
वक्त की रोटी जानवर भी खा लेता है, नींद आती है सो जाता है। कई जानवर छत के नीचे सोते हैं, मिल जाती छत। इंसान में और जानवर में फर्क है। हमारी जिंदगी सिर्फ पेट भरना, सर छुपाना ही काफी नहीं है। इंसान जिंदगी जिए इज्जत के साथ, इज्जत और तकरीम के साथ जिए। आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट कभी डैमेज ना हो, आपकी सेल्फ एस्टीम कभी डैमेज ना हो। बाज रिश्तों में आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को खत्म कर दिया जाता है, आपकी इज्जत नफ्स को तबाह बर्बाद कर दिया जाता है। फैसला आपने करना है, इज्जत के साथ जिंदगी गुजारनी है या जिल्लत के साथ जिंदगी गुजारनी है, ये फैसला आप करेंगे। दोस्तों आज के सवालात कंप्लीट हुए, आज काफी सवालात मैंने ले लिए थे। एक आपसे इंफॉर्मेशन भी देनी थी इससे पहले का मेडिटेशन पे जाए। कल 25 दिसंबर है, उस हवाले से मगरिब में तो क्रिसमस मनाया जाता है और पाकिस्तान के लिहाज से कायदे आजम की सालगिरह का दिन है। कल हम एक स्पेशल प्रोग्राम कर रहे हैं रात 11 बजे, यहीं फेसबुक पे और यूट्यूब पे डायरेक्ट होगा रात 11 बजे। उस प्रोग्राम में एक सवाल है जो मैं चाहूंगा आप लोग जवाब भी दें, यानी हम आपके जो आप राइट साइड पे आप क्या कहते हैं उसको सजेशन कमेंट्स आप लिखते हैं वो हम पढ़ेंगे और उसको डालेंगे इसके ऊपर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 73 इयर्स हो गए पाकिस्तान को इंडिपेंडेंस को। तो पहला सवाल ये है, क्या वाकई हम आजाद हैं? पहला सवाल। दूसरा, 73 इयर्स में हमने क्या खोया क्या पाया? और सच्चाई के साथ जो भी आपके दिल में बात है वो आप कमेंट्स में लिखिएगा कल वाले प्रोग्राम में रात 11 बजे। उरूज होगी, उरूज इस वक्त जंजिबार में। जंजिबार एक दुनिया का खूबसूरत तरीन इलाका है, कहते हैं जन्नत की तरह, जैसे केप टाउन है साउथ अफ्रीका में, तो ये तंजानिया में जंजिबार इज लाइक अ हेवन ऑन अर्थ। उरूज वहां पर है, उरूज से मेरी बात हो चुकी है, उरूज विल कम ऑनलाइन, बस वहां इंटरनेट फास्ट होना चाहिए। और हम कल इस पे गुफ्तगू करेंगे, अपने दिल के अंदर जो भी बात है सच्चाई के साथ निकाल दीजिए। मुझे भी बहुत कुछ कहना है आपको और मैं चाहूंगा कि आप भी अपने दिल की बात कीजिए। ओके जहनी गुलाम सोबियस, बिल्कुल ठीक है। अच्छा दोस्तों मराकबा करते हैं, मेडिटेशन वही एक्सपेंशन ऑफ कॉन्शियसनेस नहीं करेंगे क्योंकि थर्सडे को हम वो कासल वाला करते हैं, हवेली वाला करते हैं, महल वाला करते हैं, किले वाला करते हैं। तो उस मेडिटेशन में जाके आपकी अपनी सेहत के लिए, अपनी पीस ऑफ माइंड के लिए, अपने सुकून के लिए आप करते हैं। अच्छा एक चीज मैं बता दूं, अगर बच्चे आपके साथ कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। और कोशिश कीजिएगा कि बाद में जब आप लोग बैठा करें खाने पे, हमेशा बच्चों से डिस्कस करें कि इस मेडिटेशन में आपको क्या समझ में आया, आपको क्या फीलिंग आई। बच्चों को इनकरेज जरूर करें प्लीज। चले जी मैं कैम बंद करता हूँ, आप अपनी आंखें बंद करें, रोशनी कम कर दें और सुकून के साथ लेट जाइए, बैठ जाइए। मैं 20 से गिनूंगा, हर नंबर पर आप रिलैक्स महसूस करेंगे अपने आप। ट्वेंटी 19, फील रिलैक्स। 18, 17, 16, फील मोर एंड मोर रिलैक्स। 14, 13, 12, फील गोइंग डीपर एंड डीपर। 11, 10, 9, 8, 7, बिल्कुल बदन को ढीला छोड़ दें, रिलैक्स हो जाइए। 6, 5, 4, 3, 2, 1,
रिलैक्स। मैं 1 से 3 गिनूंगा, 3 पे चुटकी बजाऊंगा। चुटकी बजाते ही आप अपने आप को जहनी तौर पर एक किले के सामने, एक कासल के सामने, एक हवेली के सामने पाएंगे। इस किले, हवेली या कासल से आपका कोई गहरा ताल्लुक है, आपके माजी का। माजी से मुराद आपके अंदर जो जेनेटिक कोड है, जो आपके पेरेंट्स और उनके पेरेंट्स और 11 जेनरेशन तक आप में आता है, वो ताल्लुक है। 1, 2, 3 इमेजिन करें आपके सामने बहुत खूबसूरत कासल है, हवेली है, किला है, महल है। यू आर इन फ्रंट ऑफ अ कासल, समहाउ यू आर कनेक्टेड विद दिस कासल एट द स्पिरिचुअल लेवल। जो भी आपका रिलीजन है, उस रिलीजन के हवाले से आप कोई दुआ पढ़े और दरवाजा ओपन होगा, दरवाजा खुल जाएगा। एंटर द कासल, से अ प्रेयर एंड एंटर द कासल। फर्स्ट रूम, पहला कमरा जो आप कासल में एंटर हुए, इट्स अ रेड रूम, एवरीथिंग इज रेड। सेंस द कलर रेड इन योर माइंड, अपने जहन में सुर्ख रंग का तस्वीर करें। आपने सुर्ख रंग बहुत मकाम पर देखा है, खून सुर्ख है, बहुत सारी सब्जियां और फ्रूट भी सुर्ख रंग के होते हैं। अनार सुर्ख है, आजकल जो आते हैं अनार, मौसम है अनार का, सुर्ख। सेंटर में एक टेबल है रूम के, वहां एक छोटा सा तोहफा है। There's a gift on the center of the room, on the table. Pick it up, उसको उठाएं और move forward, आगे बढ़े। दरवाजा खुलता है, दूसरा कमरा orange, orange रंग का कमरा, orange नारंगी रंग को कहते हैं। जब सूरज गुरूब हो रहा हो तो वो orange हो जाता है। Orange रंग की सब्जी है, फल भी है। ऑरेंज रंग भी आपकी जिंदगी में बड़ा अहम। सेंटर में एक गिफ्ट है, उसे उठा लें और आगे बढ़े। दरवाजा खुलता है। अब जिस कमरे में आप दाखिल हो रहे, इट्स ए येलो रूम, पीले रंग का कमरा है, हर चीज येलो है। थिंक ऑफ द कलर येलो, विजुलाइज द कलर येलो, येलो कलर को विजुलाइज करें आप। गिफ्ट उठाएं अपना एंड मूव फॉरवर्ड। दरवाजा खुला, अब आप जिस कमरे में दाखिल हो रहे हैं, इट्स अ ग्रीन ग्रीन रूम, इट्स अ ग्रीन रूम। हर चीज ग्रीन है और ग्रीन कलर को विजुलाइज करें। ग्रीन पत्ते, ग्रीन घास, बागात, सब्जा, रूम के सेंटर में गिफ्ट है, उठा लें। आगे बढ़े, दरवाजा खुलता है। अब ब्लू रूम में आते हैं, नीला कमरा। ब्लू को जहन में तसव्वुर लाए, ब्लू रंग का, नीला आसमान, नीला पानी, ब्लू रंग का फूल, ब्लू रोज आता है। न जाने आपकी जिंदगी में कहां कहां इस नीले रंग को देखा है। अपना गिफ्ट उठाए जो बिल्कुल सेंटर में टेबल पर है, आगे बढ़े, दरवाजा खुला है। अब आप जिस कमरे में दाखिल हो रहे हैं, वो वायलेट जामनी कलर का रूम है, एवरीथिंग इज वायलेट।
विजुलाइज द कलर वायलेट, वायलेट कलर की सब्जियां भी होती है, वायलेट कलर के फूल भी हैं। गिफ्ट उठाए, मूव फॉरवर्ड इन द लास्ट रूम विच इज व्हाइट, एवरीथिंग इज व्हाइट। अपने तमाम गिफ्ट उधर छोड़ दें और वहां से व्हाइट कलर का गिफ्ट उठा लें। व्हाइट कलर हैज ऑल द कलर्स इन इट, सो व्हेन यू फोकस ऑन द कलर व्हाइट, यू आर कनेक्टेड विद ऑल द कलर्स। अभी जो गिफ्ट आपने उठाया है व्हाइट कलर का, इसको अपने सीने से लगा ले, कीप इट क्लोज टू योर हार्ट, हग इट। दिस हैज हेल्थ, इसमें सेहत है, इसमें उम्मीद है, इसमें करेज है, इसमें बहुत सारी चीजें जो आपके काम आएगी। नाउ स्टार्ट कमिंग बैक, दरवाजा खुलता है, फ्रॉम द व्हाइट यू गो इनटू द वायलेट रूम वन टू, फ्रॉम द वायलेट रूम यू गो थ्रू थ्री द ब्लू रूम फोर, फ्रॉम द ब्लू रूम आप पास हो रहे ग्रीन कमरे में से, फाइव ग्रीन कमरे में से आप पास हुए येलो कमरे में से, सिक्स येलो में से गुजरे, सेवन ऑरेंज में से, एट ऑरेंज में से निकले आप रेड कमरे में से गुजरते हुए, नाइन हवेली से बाहर आ गए, कासल से बाहर आ गए, महल से बाहर आ गए, टेन ओपन योर आईज। थैंक यू वेरी मच फ्रेंड्स, बहुत सारे दोस्तों ने ज्वाइन किया, आई एम सॉरी मैं सबको वालेकुम अस्सलाम नहीं कह सकता बिकॉज देयर आर सो मेनी पीपल राइट नाउ, बट ये याद रखे कल का सेशन बड़ा स्पेशल है। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अपने फ्रेंड्स को अपनी फैमिली मेंबर्स को कहें कि कल का सेशन ज्वाइन करें। वी वॉन्ट मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल टू ज्वाइन टूमोरो सो दैट वी अंडरस्टैंड वॉट वी हैव डन रॉन्ग एंड हाउ कैन वी क्रिएट एन इम्पैक्ट, के आने वाला वक्त पाकिस्तान में रहने वाले उन बच्चों को जिनका मुस्तकबिल है आज से 10 साल या 15 साल बाद, उन्हें वो पाकिस्तान चाहिए जो कि सेफ हो, जो सिक्योर्ड हो, जहां इंसाफ हो, जहां रोजगार हो, जहां इज्जत हो, उन्हें उस पाकिस्तान के लिए मुझे और आपको क्या करना होगा। दिस इज गोइंग टू बी द एंड, पहले हम प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करेंगे और फिर सॉल्यूशंस पे हम आएंगे। इसके लिए वी नीड मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल, फॉर गॉड सेक टुमारो कोशिश करें, कम आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, जरा थोड़ा सा स्ट्रेच करें अपने आप को। कल अपने फ्रेंड्स को कहें 11 बजे आए, जितने लोग आ सकते हैं कल फेसबुक पे या यूट्यूब पे आए, एंड लेट्स मेक अ बिग इम्पैक्ट इंशाल्लाह, ताकि अगला साल जब 2021 में 25 दिसंबर हो तो चीजें कुछ बेहतर हो। वी ऑल नो दैट वी आर फेसिंग अ चैलेंज, एक दोस्त ने बड़ा अच्छा लिखा, वॉश हैंड, वॉश हैंड, वॉश हैंड, यस हाथों को धोते रहिए, अपना ख्याल रखें, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट टाइम, इट्स वेरी चैलेंजिंग टाइम, मास्क पहने, फिजिकल डिस्टेंसिंग रखिए, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं, फिजिकल डिस्टेंस, सोशली हम कनेक्टेड हैं एक दूसरे से, फिजिकली दूर रहें। याद रहे इट्स टेस्टिंग टाइम, किसी के रोजगार में प्रॉब्लम आया, किसी का क्या प्रॉब्लम है, एक दूसरे का सहारा बनिएगा, एक दूसरे को कनेक्ट रहिएगा, किसी को कोई प्रॉब्लम हो वो कीजिएगा। एक और चीज मैं बताना चाह रहा था, आप लोगों से फिर रिक्वेस्ट ये, सर्दियाँ पंजाब में बहुत ज्यादा है, केपीके में बहुत ज्यादा है, इंटीरियर सिंध में भी है, बलूचिस्तान में भी है, आप जहां पर भी रहते हैं थोड़ा सा लिहाफ खरीदें, रात को निकलें, अगर कोई शख्स सो रहा हो रोड पे किसी जगह पे, उसके ऊपर लिहाफ डाल दें प्लीज, आप किसी को सर्दी से बचाएंगे, अल्लाह ताला आपको बहुत सारी जिंदगी में मुश्किलात से बचाएगा, ये मेरी गुजारिश है। और कल प्लीज आइएगा, मैक्सिमम लोगों को कहिए, अपने व्हाट्सएप पे मैसेज करें, कल आना है 11 बजे रात को, मैं उरूज और कल ताबिश भी हमारे साथ हो, आबाद रहे, शाद रहे, खुश रहे, परवरदिगार जिंदगी में बेताशा खुशियां दें, तौफीक दे, खुशियां दूसरों में बांटें, पाकिस्तान पढ़ें।